हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आप सभी का स्वागत है हमारे सिटीकाल चैनल पर। तो आप सभी अच्छे होंगे। तो आज का टॉपिक है फैन। तो चलिए जानते हैं फैन के बारे में। तो इसमें फैन इस प्रकार से दिखाई देता है जिसमें कॉमन, रनिंग और स्टार्टिंग तीनों वायर आए होते हैं। कॉमन क्या होता है? जो रनिंग और स्टार्टिंग का दो मिलकर बना होता है वायर होता है हमारा कॉमन। तो चलिए इसका वायरिंग करते हैं। तो कॉमन को कर देंगे इस वाला पॉइंट में, और रनिंग को कर देंगे इस वाला पॉइंट में, और स्टार्टिंग को कर देंगे इस वाला पॉइंट में। कैपेसिटर का एक भाग हम रनिंग में और एक भाग स्टार्टिंग में दे देंगे। अब यहाँ से न्यूट्रल प्रोवाइड करेंगे और फेस, तो न्यूट्रल कॉमन को मिल जाएगा और फेस रनिंग को। तो होप आप फैन का वायरिंग समझ गए होंगे। तो आज के लिए इतना ही गाइस, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।